एक वीडियो दिखाती हूँ, बड़ी अजीब सी वीडियो है, हमें तो भाई समझ नहीं आई है, और अब आपको अगर कुछ समझ आए तो आप हमें भी समझाएं। सोशल मीडिया पे कल से ये वायरल है। अहमद अकार जो है, अहमद अली अकबर, उन्होंने दरख्त की एक पुरस्रार आवाज के हवाले से अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो जो है, वो बड़ी अजीब सी वीडियो है, डिफरेंट सी है, वो उन्होंने शेयर की और उसमें नजर कुछ नहीं आ रहा। बेसिकली ये दरख्त का तना है और इसके अंदर से अजीब सी आवाजें आ रही हैं, जैसे मुझे तो ऐसा लग, हाँ आप बताएं, आपको इस आवाज में सुन के लग रहा है क्या, किसकी आवाज है? जरा पहले आप सुनिए। यूं कर लेना, चुप, मतलब उधर देखते हैं, ये कर लेना और यहाँ से यूं कर लेना ताकि वो गायब हो जाए। यहाँ पर जब तुम रुकोगे ना। अच्छा, इन्होंने अपना मोबाइल दूर किया उस होल से जहाँ से आवाज आ रही थी, तो वो आवाज हल्की हो गई। ये अजीब सी आवाज है, दरख्त में से आवाज आ रही है जी। वो ये क्या है? हाँ, झूठ बोल रहे हैं।